वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। ये वोल्टास बेको टॉप लोड फुल्ली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है। इसका मॉडल नंबर है WTL60UPGC। इसमें बहुत ही ज़्यादा नॉइस कर रहे हैं, कस्टमर का कंप्लेन है। कंप्लेन में हम लोग आए हैं, देखेंगे इसमें क्या दिक्कत हो रहा है। देख सकते हैं इस मशीन में कितना आवाज़ है। देख सकते हैं इसी की वजह से आवाज़ कर रहा था बहुत ज़्यादा। कोइन घुसा हुआ है इसके अंदर और ये मशीन फुली सेटअप खुला हुआ है और ये इसके अंदर हीट कर रहा था। ये तो देखिए, ये निशान आ गए हैं। देखिए ये निशान आ गए हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक फुली सेटअप खुला हुआ है। देख सकते हैं ये मशीन स्टार्ट हो गए हैं अभी स्पिन करना। इसमें अभी कोई दिक्कत नहीं है। ये कॉइन फंसा हुआ था, इसी के कारण से हो रहा था आवाज़, बहुत ही ज़्यादा नॉइज़ कर रहा था। तो कभी भी इसमें अगर वॉश करते हैं हम लोग कपड़ा, तो इसके अंदर कॉइन हो गया, सेफ्टी पिन हो गया, ये सब निकाल के ही वॉश करें। आप कस्टमर को बोलें कि ये सब निकाल दें, उसके बाद ही वॉश करें, नहीं तो हो सकता है उसमें निकलने के बाद फिर से कोई चीज़ फंस सकते हैं। फंसने के कारण मशीन में दिक्कतें आ सकते हैं। कस्टमर को रिक्वायरमेंट कर दें कि निकाल के उसके बाद ही वॉश करें। अगर हमारे यूट्यूब चैनल में आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें। थैंक यू।